भारत के किस राज्य में अब तक नहीं चलती है रेल? बताने से पहले वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। भारतीय रेल दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क है जो कई सालों से यात्रियों को सेवाएं दे रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में एक ऐसा राज्य है जहां आज तक एक भी ट्रेन नहीं पहुंची, ना कोई रेलवे स्टेशन, ना कोई रेलवे ट्रैक। राज्य को भारत का हिस्सा बने दशकों हो गए, लेकिन यहाँ के लोग कभी ट्रेन से सफर नहीं कर पाए। इस राज्य का नाम है सिक्किम, जहाँ पर ना तो रेलवे स्टेशन है और ना ही रेलवे ट्रैक की व्यवस्था। सिक्किम भारत का 22वां राज्य है जो 16 मई 1975 को भारतीय संघ का हिस्सा बना था। के बाद से आज तक यहाँ रेलवे का कोई नेटवर्क ही नहीं बना। सिक्किम में रेलवे ट्रैक के निर्माण में सबसे बड़ी रुकावट इसकी भौगोलिक स्थिति है। सिक्किम एक पहाड़ी राज्य है। यहाँ की उबड़ खाबड़ जमीन, खड़ी ढलान और गहरी घाटियां रेलवे नेटवर्क के लिए उपयुक्त नहीं है। इसके अलावा यहाँ का मौसम भी कभी भी बदल सकता है, जिससे ट्रैक बिछाने में मुश्किल आती है। इस राज्य में रेलवे नेटवर्क बनाने के लिए जमीन की मजबूती की भी कमी है, जो रेल पटरियों के लिए भी जरूरी है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।